अगर आपके पास लैब्राडोर है तो ये 3 चीजें भूलकर भी मत करना। पहली गलती, ज्यादा खाना देना, क्योंकि ये पेट से नहीं आत्मा से खाते हैं और फिर गोल मटोल टेडी बियर बन जाते हैं। दूसरी गलती, एक्सरसाइज ना कराना, क्योंकि इनकी एनर्जी इतनी होती है कि अगर बाहर नहीं निकाली तो घर का पूरा इंटीरियर डिजाइन बदल देंगे। तीसरी गलती, ज्यादा देर अकेला छोड़ना। ये अकेले रहकर इतने बोर हो जाते हैं कि आपकी जूते चप्पल को ही टाइम पास समझ लेंगे।